अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज मैं अपने फ्रेंड्स और कज़न के साथ एक दूसरी पहाड़ पे हाइकिंग के लिए आया हुआ हूँ और ये जो जगह है इसको हonyraa वैली कहते हैं, जो कि चalt पाइन के साथ ही ऊपर एक करीबी चरागाह है जो बहुत ही खूबसूरत और दिलकश है। यहाँ के नज़ारे बहुत ही लुत्फ़अंदोज़ और बेहतरीन व्यूज़ हैं। तो नाज़रीन, ये डिस्ट्रिक्ट नगर का एक खूबसूरत इलाका है और ये देखें हमारे जो अंकल हैं, ये यहाँ पर अभी चाय बनाएंगे। हम तकरीबन यहाँ आए थे कल रात 5 बजे और अभी हम मॉर्निंग के बाद यहाँ चाय पियेंगे, उसके बाद हम आगे की तरफ निकलेंगे। मेरे दोस्त इस टाइम रेस्ट कर रहे हैं। अच्छा नाज़रीन, यहाँ पर मैं एक इम्पोर्टेंट बात आपको बताता चाहूँ कि ये जो जगह है, यहाँ पर मैं 2006 में अपने शहीद भाई के साथ आया हुआ था। इस टाइम में अप्रॉक्सीमेटली मैं तकरीबन 10 से 11 साल का था और यहाँ पर पहले हमारे दादा, हमारे अंकल, इवन हमारे अम्मी और हमारे फादर ने यहाँ पर बकरियों के साथ मतलब लाइफ स्पेंड किया है और मेरे तकरीबन भाई यहाँ पर ही मतलब उन लोगों ने अपने रेस्ट ऑफ लाइफ यहाँ पर स्पेंड किया है। तो ये जगह हमारे और हमारे ख़ानदान के लिए एक यादगार है जो कि हम लाइफ में नहीं भूल सकते हैं और हम इन्हीं यादों को आज पूरा और ताज़ा करने के लिए आज आए हुए हैं इसी जगह हonyraa को विज़िट करने के लिए। और यहाँ से हम आगे हमारा फर्स्ट का ट्रिप है इंशाल्लाह। आगे मैं आपको बहुत ही खूबसूरत नज़ारे दिखाता जाऊँगा। यहाँ से आगे मैं एक इंटरेस्टिंग बात आपको बताता जाऊँगा। तो नीचे से लाए हुए जितनी राशन वगैरह वो ख़त्म हो गया था, तो हम देखें कैसे खा रहे हैं। तो यहाँ हमारे अंकल को कुछ मार्कोर नज़र आए आगे सामने, तो हम उनको देख रहे हैं। तो इस टाइम 21 जून है जो कि लॉन्गेस्ट डे इन द वर्ल्ड और आज के दिन ही जो है मार्कोर वो बच्चे दे देते हैं। तो हम उस खूबसूरत पल को कहीं कैमरे में कैप्चर करने के लिए हम आए हुए हैं। इंशाल्लाह आगे कोशिश करेंगे और इसे हम अपनी देसी ज़बान में इस जगह को कबला खराब कहते हैं और इसके बैक साइड पे कटेली और उसके उस साइड पे गप्पा वैली है। ये मेरा फौजी भाई है। तो हमारा हाइकिंग स्टार्ट हो गया है और हम वहाँ से हम आगे चले हैं और अभी हम घने जंगल में आए हैं। जंगल आपको पता है जंगल बहुत डिफ़िकल्ट होता है, बट हमें इस टाइम बहुत मज़ा आ रहा है, हम इंजॉय कर रहे हैं। और यहाँ से आगे हम कुछ अपने हाथ में कोई लाठी वगैरह बनाएंगे यहाँ से कटिंग करके, क्योंकि लाठी आप लेने से जंगल में तो हेल्प हो जाती है हाइकिंग करने के लिए। दो चीज़ें जंगल में होना बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, वो ये है कि एक आपके हाथ में रस्सी या कोई छोटी सी हथौड़ी, उसके अलावा आपके पास हाथ में कोई डंडा ज़रूर होना चाहिए जो आपको कैरी करने के लिए और सामान इधर उधर ले जाने के लिए बहुत हेल्पफुल होता है। तो हम अभी वही बना रहे हैं और स्टिल हमारा जो वो है जर्नी है कंटिन्यू, बट द प्रीवियस जर्नी वाज सो टायर्ड, but we are enjoying a lot with our uncles and my cousins. Come on. इधर से तोड़ोगा इसको, चलो मैं यार आवाज भी यार इसको पकड़ो यार, पानी का ख्याल रखना, ठीक है। जंगल में मंगल जंगल में जीवित रहना नामुमकिन है सर ने। उले उले उ उले उले ओले
फाइनली आप देख सकते हैं इस टाइम शैनबर वैली का छलक बाइन डिस्ट्रिक्ट निगर में एक बहुत ही खूबसूरत व्यू टुवर्ड्स छलक वैली। इसको शैनबर वैली इसलिए कहते हैं कि जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था कि ये तकरीबन 6-7 विलेज पर मुश्तमिल है। बहुत ही खूबसूरत नज़ारा। मुश्क से आगे आप नीचे KKH रोड को देख रहे हैं इस टाइम, और मैं अपने कवरेज में भी कैमरामैन क्योंकि कुदरत के जो पल, कुदरत के बनाए हुए खूबसूरत नज़ारे और पहाड़ और इनके बनाए हुए खूबसूरत सड़क और इन जंगल और इन नज़ारों को कवरेज करना, तस्वीर का इनाम करना एक तरह का सवाब ही होता है। ओके बाय यार फट नहीं यार Le pausa. This is our room, our luxurious room. So this residence area is better for us, and we are feel very tired. ये है नाज़रीन हमारा रूम, हमारा बेस कैंप 2। बेस कैंप 2 पे हमने यहाँ पर रेस्ट किया है। यहाँ पर हम चाय बनाएंगे। चाय बनाने के बाद हम फाइनल अपने बेस कैंप की तरफ निकलेंगे। हाँ नाज़रीन, हम अपने फाइनल बेस कैंप पे आ गए हैं। इस जगह को कहते हैं जेलीकोट, जो कि बरकोट में है, जो कि गोर के सामने वाक़ है। ये हमारा फाइनल बेस कैंप था। यहाँ पर हमारे अंकल थे, उनके साथ हमने स्टे किया। यहाँ पर हम लोगों ने हमें बहुत खिलाया पिलाया। और इस जगह की एक इम्पोर्टेंट बात आपको बताता जाऊँ कि पहले ज़माने में लोग यहाँ पर काश्त करते थे। मैं अभी वीडियो में आपको आगे जूम करके दिखाऊँगा। पहले जगह में खेत हुआ करते थे, लोग काश्तकारी करते थे, लेकिन यूँ ही मतलब तरक्की कर लिया, दुनिया ने तरक्की कर लिया, लोग आगे बढ़ते रहे, तो लोगों ने जगह को छोड़ दिया। अभी यहाँ पर चरवाहे आते हैं, वो अपने माल मवेशी और बकरियों के साथ आके यहाँ पर बंद करते हैं। ये जो जगह नीचे मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, यहाँ पर खेत हुआ करते थे। पिछले ज़माने में लोग यहाँ पर काश्तकारी करते थे। तो हाउ डिफिकल्ट इट वॉज फॉर देम। अगर ये वीडियो आपको अच्छे लगे तो प्लीज़ गिलगित नगर टीवी को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग।